नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक शानदार वीडियो में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये एक फ्रिज पे है दोस्तों। और एक व्यूअर ने हमें कमेंट किया था दोस्तों, और कमेंट क्या था मैं आपको बताने वाला हूँ। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये लिख रहे हैं, ये द एम्बेस करके कोई है, यूट्यूब चैनल है जिनका, पता नहीं हमको। वो ये मैसेज किए हमको, कमेंट किए हैं, सिंगल डोर लेना चाहिए 260 लीटर में या डबल डोर, प्लीज़ क्लियर करें। कितना बिल आएगा सिंगल वर्सेस डबल में और मंथ में। मतलब उसका कहना है कि सिंगल डोर लें, डबल डोर लें, अगर दोनों में से ले तो कितना पावर कंजप्शन आएगा, पावर का बिजली बिल आएगा। तो दोस्तों, मैं आपको कुछ ब्रांड्स में अभी दिखाऊंगा, और सारे ब्रांड्स का अलग अलग मैंने स्टिकर का फोटो खींच रखा है। मैं अभी आप देख सकते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा, और आप एक एक करके मेरे डिजाइन देखिए दोस्तों। ये आपका जो देख रहे हैं दोस्तों, ये है आपका एल जी का फ्रिज, सिंगल डोर। सब सिंगल डोर ही दिखाऊंगा दोस्तों, उसके बाद में डबल डोर दिखाऊंगा। सिंगल डोर में है तो आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे ये एक एलजी का है सिंगल डोर ही, लेकिन ये 224 लीटर का है। इसमें क्या है ना, मॉडल वगैरह देख सकते हैं, सब कुछ देख सकते हैं। इसमें स्टार रेटिंग देखिए, 3 स्टार रेटिंग का है। इसकी पावर कंजप्शन की बात की जाए तो 174 यूनिट पर ईयर है। यानी कि दोस्तों, इसको कैलकुलेट कीजिएगा आप 12 से, तो कैलकुलेशन निकलेगा। उसमें भी इसका एक रेशियो रहता है कि आप 24 घंटा फ्रिज को नहीं चलाएंगे, कभी न कभी 1 घंटा 2 घंटा के लिए बंद करेंगे। तो इसमें जो है पावर कंजप्शन की बात की जाए तो 174 यूनिट है, और लीटर की बात की जाए तो 224 लीटर है, एक मॉडल है। वहीं पे एक और मॉडल है, 210 लीटर का है, ये एलजी का ही है। इसमें 173 लीटर है दोस्तों। देखिए, सेम चीज़ है दोस्तों। आप गौर करेंगे दोस्तों, 224 लीटर है, यहाँ पे लीटर ज़्यादा है 3 स्टार में। और दोस्तों यहाँ पे